गाइस एंड वेलकम बैक अगेन टू न्यू वीडियो। और जैसे कि आपने लास्ट वीडियो में देखा था, मैं MT का हैंडल लेके आया हूँ अपने दोस्त से और यही इंस्टॉलेशन करवाना है। तो वो टाइम आ चुका है, आज मैं इंस्टॉल करवाने जा रहा हूँ। मैकेनिक से बात हो चुकी है, उसने बोला है कि बस आ जाओ, आधे एक घंटे में लगा देते हैं। तो अभी इसके लिए मुझे दो चीज़ें और लेनी है। वो क्या बोलते हैं उसको यार, हाइट रेजर्स लेंगे और उसके बाद देखते हैं क्या कितना टाइम लगेगा। 1 घंटा मेरे ख्याल से लगने वाला है। वीडियो स्किप मत करिएगा, बहुत कुछ वीडियो में बताने वाला हूँ मैं। और जितनी लोगों की कमेंट्स आ रही थी वो भी, उनके बारे में भी, उनकी सब मैं जो इश्यूज़ थी सब क्लियर कर दूंगा इस वीडियो में। जो कि ज़्यादातर कमेंट्स आई थी ड्यूक और MT का हैंडल और डोमिनार का हैंडल में मतलब फ़र्क क्या है। तो लेट्स सी, आज मैं आपको बता देता हूँ। स्किप मत करिएगा वरना फिर समझ नहीं आएगा आपको कैसे क्या होगा, ठीक है। और वन मोर थिंग कि मेरा नाम गौरव है। अगर आपने मुझे पहली बार देखा यूट्यूब में तो मैं बता दूँ, ये मेरा चैनल मिस्टर व्यू बाइकर, ये सिर्फ बाइक से रिलेटेड है। इसमें बाइक के आपको ड्रैग रेसेस, मॉडिफिकेशंस एंड एवरीथिंग, जो भी बाइक से रिलेटेड कुछ भी होता है, जैसे उसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है उसका रेजोल्यूशन जो रिसॉल्व जो होता है, सब कुछ मैं आपको इसमें दिखाता हूँ। तो एक बार चैनल चेकआउट ज़रूर करिएगा और अगर अच्छा लगता है सब्सक्राइब करिए। और पुरानी वीडियोस में बहुत सारी मैंने अपलोड कर रखी है, ड्रैग रेसेस एंड ऑल, जाके आप एक बार चेकआउट करिए। अगर अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और अभी मैं जाता हूँ मैकेनिक को, आपको सब पूरा जो इंस्टॉलेशन है इसमें सब कुछ मैं दिखाऊंगा, इंस्टॉलेशन से लेके क्या बोलते हैं फाइनल लुक्स तक। तो वीडियो में बने रहे। हो सकता है ये वीडियो 2 पार्ट में हो, बट लेट्स सी। अभी आपको मैं आगे चल के दिखाता हूँ, ओके। तो वीडियो में बने रहे, स्किप मत करिएगा। लेट्स गो। तो भाई फाइनली इंस्टॉलेशन चालू हो चुका है और आइए खुलना चालू कर दिया भाई। 1 घंटा लगेगा। चलो मैं पूरी वीडियो में दिखाता रहूँगा क्या क्या इंस्टॉलेशन की पूरी प्रोसेस। तो वीडियो देखते रहो। भाई कितना टाइम लगेगा होने में पूरा? 2 घंटा, 1 घंटा ना। दूसरा लगवा रहा हूँ वो MT वाला है ना। वो प्रोग्रेस में है वर्क अभी। वो अजीब लगेगा, मतलब थोड़े दिन तो सबको ही लगता है भाई। इसको ही निकाल देना भाई, निकलना तो यही है। तो भाई अभी इंस्टॉलेशन
ऑलमोस्ट चालू हो चुका है, अभी बहुत कुछ बचा है यार, अभी तो स्टार्टिंग है। वीडियो में बने रहें, सब कुछ दिखाता हूँ मैं, मतलब A to Z जितना भी सब कुछ है, इंस्टॉलेशन से लेके क्या क्या प्रॉब्लम्स है। अभी पहले तो यहाँ पे होल्स होंगे, थोड़ा इसमें नट्स रुकती नहीं है, तो इसके बाद यहाँ पे होल्स होने के बाद ही इंस्टॉल हो पाएगा। तो वीडियो देखते रहो, आपको सब कुछ दिखाता हूँ। क्यों भाई, कर दोगे ना? ठीक है भाई हैंडल खोलने के लिए पड़ा है भाई हलंकी घुमा दी भाई, ज़्यादा खुला पड़ा है भाई, मतलब खोलना है, बस ये पार्ट बचा हुआ है। इसी की हलंकी जो लगती है वो मिल नहीं रही है भाई को, और जो है वो हंस नहीं रही है। चलो देखते रहो भाई वीडियो, कुछ ना कुछ तो पता चलता ही रहेगा। कहते भाई हैंडल लगाने पूरा आ जाएगा भाई। Like you, be strong to hold the powers of ये the उसका रखते हैं sun. तो हो जाएगा ऐसे, ये लो। To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy. भाई फाइनली ये क्या बोलते हैं, होल्डर एक लग गया है, अभी अपर होल्डर लगेगा ये हैंडल फिट करने के बाद। अभी देखते रहो वीडियो में, और क्या बोलते हैं, मैंने ऑलमोस्ट सब तो दिखाई दिया है, ड्रिल विल जो भी होता है और क्या क्या मतलब इसमें प्रॉब्लम्स आएगी, और जो भी ओवरव्यू में अभी आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ, तब तक वीडियो में बने रहें, अभी बहुत कुछ एक्सप्लेन करना बाकी है। Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly up away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. भाई हो चुका है सारा इंस्टॉलेशन, बाइक बाहर खड़ी है। बताओ भाई कितनी मेहनत लगी है, कितना टाइम हो गया बताओ लगाते लगाते? 1-1.5 घंटे से हम लोग लगा रहे हैं, और यार ये बार एंड वेट ये पता नहीं लगे नहीं है अभी, और यार ये बार एंड वेट ये पता नहीं लगे नहीं है अभी। लेट्स सी, इसका भी कुछ कराते हैं। और बाइक पूरी भाई क्या लग रही है भाई। तो
फाइनली गाइस हैंडल इंस्टॉल हो चुका है और ये देखिए लुक ऐसा कुछ है। भाई बहुत मतलब इतना चेंजेस आ गया बाइक में, इतनी कंफर्टेबल लग रही बाइक चलाने में, पहली बात तो ये। और सेकंड जो है कि कंट्रोलिंग बाइक की बहुत अच्छी हो गई है और हैंडल ऊपर है तो बैक पेन भी नहीं होने वाला है। तो यही सब चीज़ें हैं जो कि MT का हैंडल लगवाने से हुई है। और जो पूछ रहे थे MT और ड्यूक के हैंडल में डिफरेंस क्या है, ड्यूक का हैंडल थोड़ा ब्रॉड है तो वही चीज़ें, ब्रॉड है थोड़ा तो थोड़ा मतलब हो सकता है वो ऐसे हाथ थोड़ा दूर दूर रहता है उससे, और इसका हैंडल थोड़ा शॉर्ट है और ऊपर है थोड़ा। और डोमिनार का भी वही है, डोमिनार का थोड़ा डाउन है वो, जो कि NS की पोजीशन रहती है वो थोड़ा वैसे ही रहता है। बाकी जो है डोमिनार का भी वही ब्रॉड हैंडल है। तो इसीलिए मैंने MT का दोस्त के पास था तो लगवा लिया। अब थोड़ा टाइम बाद देखते हैं अगर होता है तो मैं दूसरा हैंडल भी चेंज करा के देखूँगा। तो डोमिनार या KTM का एक बार लगाएंगे इसमें, उसके बाद देखेंगे। तो अभी जो यही है ओवरव्यू, देखने में ऐसी लग रही है और चलाने में तो भाई बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है और बहुत अच्छी लग रही भाई, मज़ा आ रहा है मुझे बहुत सीरियसली। एक बार ट्राई ज़रूर करिए मॉडिफिकेशन। और ख़र्चा जो कि है पूछेंगे तो चलाने में तो आखिर है ही कंफर्टेबल, तो इसीलिए मैंने लगाया है। और देखते हैं आगे वीडियोस भी आती रहेंगी मेरी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें चैनल और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबा लें ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है उसका आपको नोटिफिकेशन आ जाए, आप सबसे पहले देख पाएँ और मिस ना करें। और जो भी है इस हैंडल का जो मैं चलाते हुए जो मतलब जो भी पोस्चर है, जो एवरीथिंग जो भी चीज़ होगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाता हूँ। इसके 2 पार्ट होने वाले ना वीडियो के, क्योंकि एक में तो हो नहीं पाएगा, बहुत लंबा प्रोसेस है। तो सेकंड पार्ट में आपको मैं दिखा दूँगा, ठीक है। पहले पार्ट में तो यही सब है, जो पहले पार्ट में मतलब मैं सब दिखा चुका हूँ। तो बस गाइस यही थी वीडियो आज की, और ऐसे ही और बहुत सारे मॉड्स कराने वाला हूँ मैं। अभी तो हैंडल हुआ है, आई थिंक कुछ टाइम बाद मैं पीछे का टायर और वो भी स्विंग आर्म भी चेंज करूँगा, और इसके लिए बहुत कुछ एक्सप्लेन करना बाकी है अभी। तो जो देखिए मेन जो इंस्टॉलेशन होता है वो बहुत, इंस्टॉलेशन का प्रोसेस बहुत लंबा है, इजी है बट लंबा है। तो चलो गाइस ये थी वीडियो, थैंक यू फॉर वाचिंग। और कुछ भी क्वेरीज है आपकी तो फर्स्ट पार्ट में बता दीजिए, मैं सेकंड पार्ट में एकदम अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। तो वीडियो आगे की वीडियो का वेट कर ले थोड़ा सा, अभी एक आध हफ्ते में मैं, एक आध हफ्ता नहीं 3 दिन में ही डाल दूंगा मैं, ठीक है। 2 पार्ट है ना, तो यही है कि सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन दबा लीजिए, तो उसकी वजह से आपको सेकंड पार्ट आ जाएगा। तो वो देख के आपको पूरा क्लियर हो जाएगा जो भी डाउट है। और जो भी आपको डाउट है एग्जैक्टली जो भी आपको डाउट है, मतलब कि हैंडल का पोजीशन से लेके इंस्टॉलेशन में जो भी आपको पूछना है सब एक फर्स्ट पार्ट में कमेंट कर दीजिए, मैं रिप्लाई कर भी दूंगा, और जो सेकंड पार्ट है उसमें अच्छे से एक्सप्लेन भी कर दूंगा। तो बस यही थी वीडियो, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस एंड कीप सपोर्टिंग।